सर्दी ने दस्तक दे दी है दोस्तों। साथ ही आती है इसकी ढेर सारी बीमारियां जैसे सर्दी, खांसी, जुकाम, सीने में जकड़न जो हमारी इम्यूनिटी को वीक कर देती है। आज मैं आपके लिए बहुत ही इफेक्टिव जिंजर कैंडी की रेसिपी लेके आई हूँ जो आपकी सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। इसके लिए मैंने 150 ग्राम अदरक का यूज़ किया है। अब इसको हम अच्छी तरह से कट करके छील लेंगे। दोस्तों इसको मैंने अच्छी तरह से पहले धो के सुखा लिया था। दोस्तों इस रेसिपी को बनाने के लिए ना अच्छी वाली अदरक का ही यूज़ करिएगा। जो रेशे वाली अदरक होती है ना उसका यूज़ मत करिएगा। ये वाली जो अदरक होती है ना बहुत ईजिली छील जाती है। ऐसे ही मैं सारी अदरक को छील के रख लूँगी। ये देखिए दोस्तों मैंने अदरक को छील के रख लिया है और ये जो इसके छिलके हैं ना उसको चाय में यूज़ कर लीजिएगा। चलिए अब चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब हमने मिक्सर का जार ले लिया और पतले पतले स्लाइसेस कट करके इस सारे अदरक को हम मिक्सर में डाल देंगे। दोस्तों अदरक में विटामिन ए और विटामिन डी और कैल्शियम जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जिसके सेवन से कई बीमारियां दूर होती हैं। इसलिए मैं अदरक का सेवन तो हमको ज़रूर करना चाहिए। देखिए ऐसे ही मैं सारी अदरक को कट करके इसमें सारी डाल दूंगी। अब इसमें हम डालेंगे साथ ही साथ 1 चम्मच सफ़ेद तिल। सफ़ेद तिल में कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन पाया जाता है, इसे सफ़ेद तिल का सेवन भी हमको ज़रूर करना चाहिए। और बिना पानी डाले हुए इसको हम पीस लेंगे। पानी की मात्रा बिल्कुल भी मत डालिएगा। ये देखिए दोस्तों इस तरह से मैंने इसको पीस लिया है। बिल्कुल ही स्मूथ सा पेस्ट बन के तैयार हो चुका है। ये देखिए बिल्कुल ही अच्छी तरह से पीस चुका है। अब चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ। अब एक तरफ कढ़ाई ले लेंगे। अब सारे मिश्रण को हम कढ़ाई में डाल देंगे और बिल्कुल ही लो फ्लेम पे सारे काम को हम करेंगे। गैस को बिल्कुल ही लो फ्लेम पे रखेंगे। अदरक को अच्छी तरह से हम भून लेंगे। बिना पानी डाले हुए अदरक को भूनेंगे, बिल्कुल भी पानी का यूज़ मत करिएगा। अब साथ ही साथ हम डालेंगे 150 ग्राम गुड़। जितना हमने अदरक लिया था उतना ही गुड़ ले लेंगे। अदरक में वैसे ही पानी होता है, अदरक के पानी के साथ ही जो गुड़ है वो भी पिघलना शुरू हो जाएगा। दोस्तों अदरक के चटपटे जो गटागट होते हैं ना खाने में तो स्वादिष्ट लगते ही हैं, साथ ही साथ हमारी सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होते हैं। वैसे तो बच्चे अदरक खाते नहीं हैं, आप इस तरह से गटागट बना के खिलाएंगे ना बच्चों को बहुत पसंद आएंगे। ये देखिए 2 मिनट हो गए हैं। इसको मुझे भूनते भूनते छोटे मोटे कोई भी अगर जंक्स रह गए होंगे ना उसको निकाल के आप दोबारा से मिक्सर में पीस सकते हैं, फिर आप इसमें ऐड कर दीजिएगा। ये देखिए अच्छी तरह से जो गुड़ है वो भी पिघलना स्टार्ट हो चुका है। दोस्तों जो अदरक होती है ना वो ब्लड प्रेशर को भी कम करने में मददगार है, इसलिए अदरक का सेवन हमको ज़रूर करना चाहिए। बहुत सारी बीमारियां हैं जो अदरक के सेवन से दूर हो जाती हैं। देखिए इस तरह से इसको मेल्ट करते करते मुझे 2 से 3 मिनट हो चुके हैं और ये अच्छी तरह से जो पूरा गुड़ है वो भी इसमें अच्छी तरह से पिघल चुका है। अब हम इसमें डालेंगे मसाले जो इसके टेस्ट को बहुत ही चटपटा बनाएगा। इसमें हमने डाला आधी छोटे चम्मच सब इसमें काला नमक, थोड़ा सा भुना हुआ जीरा, थोड़ी सी अजवाइन जो डाइजेशन के लिए बहुत ही अच्छी होती है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी काली मिर्च और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। सारे मसालों को इसके साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इससे बहुत ही अच्छा चटपटा सा टेस्ट आ जाएगा हमारी अदरक की कैंडी में, जो खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। अब साथ ही साथ इसमें हम डालेंगे 50 ग्राम अमचूर जो इसको खट्टा मीठा सा टेस्ट देगा। अमचूर डालने से इसका जो टेस्ट है ना बहुत ही अच्छा आता है। वैसे तो जो अदरक का टेस्ट होता है ना बिल्कुल कड़वा होता है। इस तरह से इसको चटपटा सा बनाएंगे ना तो बच्चे भी इसको मांग मांग के खाएंगे। और अमचूर के साथ भी इसको अच्छी तरह से हम भून लेंगे। दोस्तों अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती है ना प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करेगा मेरे चैनल को। और साथ ही डालेंगे इसमें हम जो रेगुलर नमक हम खाते हैं ना यूज़ करते हैं घर में, वही मैंने इसमें यूज़ किया है। इसको भी अच्छी तरह से हम नमक के साथ ही भून लेंगे। ये देखिए अच्छी तरह से ये भून चुका है। अब इसके साथ हम डालेंगे 1 चम्मच देसी घी। और देसी घी का सेवन भी दोस्तों हमको सर्दियों में ज़रूर करना चाहिए, ये हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत बेनिफिशियल होता है। ये देखिए दोस्तों ये साथ ही साथ ये कैसे पता लगा कि जो गुड़ है अच्छी तरह से जो पिघल चुका है, अच्छी तरह से भून चुका है। इसमें ये देखिए इंडिकेशन है जो ये पैन को इसने छोड़ना शुरू कर दिया है। ये इंडिकेशन है कि जो हमारा मिश्रण है बहुत ही परफेक्ट तैयार हुआ है। ये देखिए इसने पैन को छोड़ना स्टार्ट कर दिया है और हमारा मिश्रण भी अच्छे से तैयार हो चुका है। अब इस स्टेज पे हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। देखिए जो मिश्रण हमारा ठंडा हो चुका है, हाथ में थोड़ा सा हम ले लेंगे थोड़ा सा पाउडर शुगर और एक छोटी सी चम्मच से थोड़ा सा मिश्रण लेंगे और हाथ में रखेंगे और इसकी गोलियां बनाना स्टार्ट करेंगे।
ये जो अदरक के चटपटे गटागट होते हैं ना, खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं। ऐसे ही बना के रखेंगे ना तो ये सालों साल ख़राब नहीं होंगे, क्योंकि इसमें हमने एक बूंद का भी पानी का यूज़ नहीं किया है। और आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। अब पाउडर शुगर लेंगे और इसमें इसको लपेट लेंगे। जैसे बाज़ार में मिलते हैं ना अदरक की कैंडी, वैसे ही बिल्कुल घर में बनके तैयार हो जाती है ये। इसी तरह से मैं सारी जो अदरक की कैंडी है बना के रख लूँगी। ये देखिए दोस्तों, अदरक की कैंडी बिल्कुल बनके तैयार है। ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। सर्दी, खांसी, जुकाम से राहत अगर पानी है ना, इस अदरक की कैंडी को आप इस साल ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए बन के तैयार है हमारी अदरक की गटागट। खाने में तो टेस्टी लगते ही हैं, पर हमारी सेहत के लिए भी बहुत ही इफ़ेक्टिव है ये गिंजर कैंडी।